ये इन पर जो है ना छापर वगैरह चढ़े हैं कि ये निकाल ना हो, बारिश की वजह से जो ना बारिश का पानी इस पर ना ये निकाल दीजिएगा ना हो, इसलिए ना इस पर छापर चाड़। यार बहुत ही अजीब सामान है यहाँ पे, ये बंदा तो कमाल का है। ये देखो इसकी कितनी मशीन हुई है, देखो। और मैं थोड़ा सा आपको जो है ना फार्म का मुआयना भी करा देता हूँ। ये देखें, ये इनका फार्म है। ये देखिए, ये फसल जो है ना ये उसकी फसल है। ये मैं आपको वो फार्म का भी जो आपको जो है ना तारुफ करवाया था, ठीक है। तो ये फसल आप देखें, ये फसल साबुन की है। वो सामने जो है ना कोठी नज़र आ रही है, ठीक है। वहाँ पे जो है ना उसके ट्यूबवेल है, ठीक है। और ये फसल उसने काश्त की हुई है जो है ना। ये आपको खुद यहाँ पे नहीं होते, ये फ़िलहाल तो ये दुबई में है, ठीक है। तो इसके यहाँ पे जो है ना काफ़ी सारे लोग हैं जो मतलब फसल काश्त करते हैं। ये उनको दी हुई है ये।